प्यारे दोस्तों, आज फिर आपसे बात करने को मन कर रहा है। कल हमने एक बात पे ये विचार किया था कि जैसा माननीय प्रधानमंत्री जी ने पूरे देश को अपने भाषण में कहा कि आप सब लोग घरों में बंद रहिए, लक्ष्मण रेखा खींच दीजिए, सिर्फ और सिर्फ यही बचने का इलाज है। आज मैं आपसे कुछ और बात करना चाहता हूँ। ये जो सारा कोरोना वायरस पूरी दुनिया में फैला है, इसके ऊपर हमारे को, क्योंकि घर में बैठे हैं, कुछ सोचने का, कुछ विचार करने का, कुछ मन में बात आती है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि आखिर ये जो खोज हो रहा है, पिछले कुछ दिनों से जो हुआ है और अभी भी जो हो रहा है, इसके पीछे कुछ न कुछ तो कोई स्टोरी है या कोई कुदरत का खेल है। जो मैंने सोचा वो ये है कि हम इंसानों ने, हमारी इस तेजी से बढ़ती हुई साइंस ने हमें मजबूर किया, या हमने जानबूझ के किया ये तो मैं नहीं कहूँगा, पर हाँ, निश्चित रूप से हमने इस कुदरत के साथ बहुत खिलवाड़ किया है। हमने पानी को गंदा किया, हवाओं को गंदा किया, आकाश को गंदा किया। इतना पॉल्यूशन, इतनी गंदी हवा हमने पूरी इस कुदरत के माहौल में पैदा कर दी है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ हम इंसानों का ही हाथ है। पहाड़ों को हम काट बैठे हैं, पेड़ों को हम काट बैठे हैं। जितने हमारे फॉरेस्ट और जंगल थे, उनके अंदर को सब के जितने पेड़ पौधे थे, उनको अब सब काट बैठे हैं। जितने वहाँ पे जो कुदरत के दिए हुए एनिमल्स, जानवर जितने भी थे, उनको या हमने मार दिया है या वो सब भाग गए हैं। कहाँ गए? आधे मर गए, आधे भाग गए, कुछ बचे कुचे कुछ प्राणी रह गए हैं, जिनको ढूंढने के लिए, देखने के लिए हम लोग जाते हैं। और जब भी हमको एक जंगल का शेर या जंगल का टाइगर हमको देखने को मिल जाता है किसी जू में, तो हम लोग उसको किस निगाह से देखते हैं, जैसे ये जाति बिल्कुल ख़त्म हो गई है। ऐसा क्यों? ऐसा जो हुआ है, ये बात हम सब जानते हैं कि ये जो हम लोगों की, जो इंसानों की यही ये देन है कि सारी कुदरत को हम काटने में लगे हुए हैं। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि कुदरत हमारे से ये बदला ले रही है, क्योंकि कुदरत कभी बदला नहीं लेती है। कुदरत अपना बैलेंस करती है। कुदरत हमसे बदला इसलिए नहीं ले सकती क्योंकि उसी कुदरत ने हमको बनाया है। तो मैं ये तो नहीं कहूँगा कि कोई माँ अपने बेटे से बदला ले सकती है, पर हाँ, माँ जिस बेटे को घर में रखा है, अगर उस घर में कुछ रिपेयर आती है, कुछ तोड़ फोड़ हो जाती है, कुछ गंदगी हो जाती है, तो माँ उस बेटे को इतना ज़रूर बोलती है कि तुम चलो एक साइड में अपने घर में बंद रहो, और मैं तुम्हारा ये जो बड़ा घर है, जिसको हम देश बोलते हैं, जिसको हम दुनिया बोलते हैं, इसकी मेरे को एक बार सफाई करने दो। हो सकता है ये जो कुछ इस टाइम हो रहा है, ये उसी सफाई का ही एक रूप हो। पानी देखिए साफ होने लग गया है। समुद्र की डॉल्फिन्स, नदियों के अंदर जो डॉल्फिन मछलियाँ थी, वो सब नज़र आने लग गई है। आप लोगों ने देखा होगा हवा में कितनी सफाई हो गई है, आकाश कितना साफ हो गया है। तारे, शाम होते ही आकाश में तारे नजर आने लग गए हैं। आप लोग सब लोग शाम को इस चीज़ को देख सकते हैं। हवा में शुद्धता आने लग गई है। पेड़ पौधे हैं, उनमें भी एक हरापन आ गया है। वो भी ऐसा लगता है हंसने लगे हैं। सो मुझे लगता है ये कुदरत का रिपेयरिंग टाइम है, और जैसे ये रिपेयर कुदरत अब पूरी कर देगी अपनी, जितनी कुदरत रिपेयर को पूरा कर सकती है, जैसे ही कुदरत रिपेयर पूरी कर देगी, क्योंकि इंसान के बाहर रहते हुए कुदरत अपना ये काम कर नहीं सकती, इसलिए कुदरत ने एक वायरस जैसी चीज़ को फैला के, इंसान को डरा के उसको घरों में बैठा दिया है।
और कुदरत अपना काम रिपेयरिंग का कर रही है। जैसे ये कुदरत का काम रिपेयर का ख़त्म हो जाएगा, मुझे ऐसा लगता है इंसान रूपी जो चीज़ है वो वापस अपने घरों से बाहर आने की कुदरत ही उसको इजाज़त देगी। नहीं तो विज्ञान इतना एडवांस है, साइंस इतनी एडवांस है कि एक छोटे से वायरस को मारने के लिए अभी तक कोई न कोई वैक्सीन या दवाई आ जानी चाहिए थी। ये अगर नहीं आई है अभी तक, कोई भी अगर इसको अभी तक नहीं बना पाया है, तो हमारे को कुछ काम कुदरत पे छोड़ना चाहिए और सोचना चाहिए कि क्या जो हुआ, जो हो रहा है, वो ठीक हो रहा है, अ, और कुदरत पे भरोसा करके हमारे को कुछ दिनों तक और अपने घरों में बैठे रहना चाहिए। थैंक यू वेरी मच।